ए कुछ नहीं। देखिए शिवांशु कितना ढेर सारा अदरक कुछ के रखा हुआ है। जल्दी करो। रख दो। हो गया। अब हो गया, बस करो। अब नहीं, बस। इसका पापा आज पार्टी देने वाले हैं ना, इसलिए ये तैयारी में लगा हुआ है 6 बजे से। आपके चक्कर में आलू भी मेरा जल जाता। आलू हो गया है, अब गोभी को फ्राई करना है। क्या चीज इसमें डाल के रखी? पानी है तो कहाँ फेंकते हैं।